बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम लेकर आप देख रहे हैं टेक्निकल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्नैक वीडियो पर। अगर आपको किसी किस्म की प्रॉब्लम आ रही है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको वीडियो कंप्लीट देखने पर आपको व्हाट्सएप नंबर भी मिल जाएगा। आप किसी किस्म का आपके जहन में कोई क्वेश्चन है तो स्नैक वीडियो के मतलब हमसे पूछ सकते हैं। जैसे आप स्नैक वीडियो को ओपन कर लेते हैं, यहाँ पर हम स्नैक वीडियो को ओपन कर लेते हैं। जैसे आपके सामने हमारी स्नैक वीडियो ओपन हो चुकी है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में एक सर्च का एक ऑप्शन नज़र आ रहा है, इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। ये देख सकते हैं मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर आपने टॉप पर देखेंगे तो आपने यहाँ पर नहीं लिखना, आपने काम एक छोटा सा करना है। जैसे ही आप सर्च बार में यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप जैसे यहाँ पर आपने टेक्निकल देख सकते हैं, ये तमाम चीज़ें आपके पास शो हो गई। यहाँ पर आपने जिस फैमिली को फॉलो करना है, आपने टेक्निकल फैमिली है तो आप यहाँ पर आपको एक फैमिली का ऑप्शन भी शो हो रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। ये फैमिली वाला ऑप्शन है। ये तमाम फैमिली आ चुकी हैं। यहाँ टेक्निकल ऑफिशियल फैमिली है, टेक्निकल वीकली फैमिली है। जो आप फैमिली को ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी तो लाइक कर दें। चैनल पर नए हैं चैनल को लाकर पर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।